नमस्कार रे भाई कहीं करे तो छोरो होगा के सारा ही। आप तो भाई दवाई ले रहे थे, दवाई ले रहे थे यार। खांसी हुई यार, देसी दवाई बना ले रहे थे भाई। आ जाओ भाई, देसी दवाई ले लो। खांसी होगी यार, खांसी होगी जो दवाई ले रहे थे। सेहत में मिला देख लो भाई, खांसी जाएगा यार, सूखी खांसी जाए। मैं कह सेहत मिला और फिर आप सेहत मिला कहीं खांसी ले रहे थे। खांसी होगी यार, जारी को ना खांसी कहीं काफी दिनों का जाएगा ना। दवाई ले मैं दाप को मैं देसी दवाई ले क्या इनमें कहीं सेहत से अब प्याली में कहीं दवाई लिया जी यार। दवाई से देखो डॉक्टर दिखा रहा है जो कौन फायदा है यार, फेल होगा डॉक्टर भी। अब देसी दवाई ले ले, मेरे को फायदा आ जाए तो। आज ले जाऊँ हॉस्पिटल में भाई, और अब दवाई लेना मिला। सूखी घासी जाएगी ना कहीं हो जाए। दवाई ले तुम्हें दाप को, अब कहीं देसी दवाई ले ला। फायदा को ना रे यार, इस टाइम कहीं जिम बाउम चल जाऊँ जा जिसू चिकटास का बस कहीं तो थोड़ी दिक्कत ज़्यादा हो जाए। अब आप सुबह जिम बंद कर दिया, अब जिम उमा को ना दवाई ले ला। पाचे कहीं तकलीफ ज़्यादा हो जाए, दुख पाँव जा पाई जिम वो तो कहीं को निकले कोना के जिम बम कहीं सुबह तो कहीं को ना। देसी दवाई लेंगे भाई आज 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 और बात है कोई काशी उठता दो ले लो। और तो भाई देसी दवाई ले ला भाई आज। हाँ जिम बंद कर दिया भाई किशोर। बिल्कुल बंद कर लो जिम, कहीं को ऐसी बात है हमको ना कि दुख तो आप ही पाओ से यार भाई। जिम बहुत कहीं बिगड़े, काशी चला जाए दर्द मेरे ही हो जाए। लगा भाई बंद कर दिया, दवाई बन गई। इनका सेहत मिला हलाना पड़ जाए, दोनों का सारी दवाई मिक्स में हो जाएगी एक, फिर लेंगे कोई कुछ झूठे सब सोगा गए। रजाई रजाई तारी बैठे जो ताल तक तो दवाई ले सो फिर आया सुबह तक मेरे खाली खासी भाई की सौ मजे ले रहे थे ले ले। दवाई लेकर सो वाला भाया जो तो मिला रही दवाई ले फिर सो जाऊंगा। अब 2 मिनट था से बात कर लिया अपन, कोई बोल रहे को ना रहे को ना। दवाई बन गई दवाई तैयार हो गई भाई, अब दवाई लेना। अमित कुमार भाई साहब राम राम। देसी दवाई ले रहे थे यार, काशी हो जाएगी को ना। एक जिम बूम बसु चिट्टास खा जिसको कहीं काशी ज़्यादा हो जाएगा। अब आसो जिम बंद कर दिया पता।
काशी को इलाज करूँ पहले कोना के देसी दवाई से थोड़ा फायदा हो जाए 10 मिनट में आ जा लो फिर कहीं मौसम भी चेंज होगा ना जिससे भी हो जाएगा दवाई तो कड़ी से यार पर कहीं कब लेना पड़ता काशी बुरो काम चाहिए हमें तो आ गया क्या खांसी हो गई यार जाए मैंने देसी दवाई ले रहा हाँ सूखी खांसी टाइप की यार सूखी खांसी है देसी दवाई ले भाई आज फायदा जानो अरे कहाँ हो भैया हाँ हॉस्पिटल में हाँ भैया गया हम्म, क्योंकि मड़ी जो आज तो रात में हाँ नाइस जानकारी जा नाइट से गए हम्म, यार खांसी कौन जा रही है मैं देसी दवाई ले रहे थे आज देसी ये नया काम करे थे देसी भी काम करता है हाँ देसी ले रहे थे यार खुद ना जाए को मेरे तो सूखी जा रही है आज गए फिर हॉस्पिटल में ले देसी दवाई से तो मिला फिर बेन ले रही जो एक जिम बम बस को जा जाए सही अब हाँ आजकल इतने अब मजीद आजकल बाकी चीजें बंद कर खाने दिया भी अब आजकल जिम बंद बंद कर दिए हैं और कहा कर 10 माह बंद कर दिया सही खांसी तो मिट जाएगा यार हम्म, काशी मिठाई को ना जाए वो सूखी काशी से बेटा जी टेढ़ा वाले बना हैं बेटा जी टेढ़ा वाले बना हाँ देसी से देगा यार अरे भाई बड़े देसी चल रहे हैं ये भी चल रही शीशी है तो अगर सेहत मिला ले बड़ी जाए हाँ सेहत मिला ले ले जिस पर का फायदा हो जाए सही 10 मिनट अंदर ले ले से रेगुलर को ना मिठाई लिया सही है मेरे कहा मिक्सी कर लगाना पड़ता और सुना और बस बढ़िया कदारियों का रखनी मामूला दिसंबर में है दिसंबर में दिसंबर में हाँ ये तो बड़ी गाड़ी का चलावा को काम नहीं था नहीं साथ ही तो गाड़ी की तो ड्राइवर है अब तो वापस बैठे थे तू अब तो आगे बैठी तो काउंटर पर क्यों नहीं बैठा रहा था वो गाड़ी में हम रोज दे मिले थे तब हम बैठ गए तो इस टाइम पर दिन दे बैठ था भैया के कतार लंबर उड़ता जाओ तो अरे सो 35 किलोमीटर है बड़ा हॉस्पिटल बाम फिर पास ऊपर को रोड़ा मर जाओ है रोड़ा मर को ये कोई भी आदमी टकरा जाए मर जाए ठा ले रोड़ा मारा नहीं रिलायंस पे माए माए नहीं हॉस्पिटल में सुई रिलायंस को लेके मुकेश अंबानी कंपनी हाँ हाँ देखा माइन माए माए नहीं बारह नहीं मान मान पे है। हाँ सही सही तो यार फिर तो
बारह काम करो। सारो खर्चो कंपनी को। हाँ ये है। रोटी टाइम वाले ज्यादा ऐसा बड़ी बनाई। हाँ। ये है। खा लिया खाना। सब खा पी रहे अभी जब सो आना। आज जल्दी। सो जाओ तो 9 बजे। जल्दी कहते मोड़े। 9 बजे। सो आ तो कहने 12 1 बजे सो आ। 12 1 बजे सो आते रील देखा ना बेटे बेटे। हाँ मैं भी 10 बजे सोऊं सुबह में आज जल्दी सोऊं लगे यार मैं दवाई ले लियो। अब हम्म, दवाई ले अब सोऊं थोड़ी देर पीछे पानी मर पानी कौन पी सका थोड़ी देर घंटा 2 घंटा। हम्म, हो ना के। सही। फिर मौसम सुनते हैं आज मेरे तो जुकाम जाए खाली बहुत बड़ा काम चल। अबे तो सही दे जाते बटोगी कौन। सूखी अब घासी तो दे। सही दे जाते बटोगी कौन। अब ज्यादा बटोगी कौन हॉस्पिटल छोटा सही दे। बड़े सारे जो हॉस्पिटल तो यार। एक तो तेरा काउंटर सिस्टम चल रहा है। और ले। सब नाइट सब नाइट की ड्यूटी कर रहे थे हैं। अरे तो जायला बाहर सोंगला और ले। जामिला। फिर दूसरा मतलब चेंज हो लगे। हाँ मतलब 3 शिफ्ट में चल तारो। हाँ। एक तो 6 से 2 फिर 2 से 10 है फिर 10 से 6। यहीं से भी। हम्म। हाँ तो सही नहीं तो 8 घंटा की ड्यूटी रह जाए। हाँ आगे। हाँ। सही है यार। चल और सो सुना। जा फिर हाँ। ठीक हो और जाए। बस बढ़िया जा कर रहा था टाइम पास। आई से भाई टाइम पास होना चाहिए। और तो कहीं से को ना। आईडी कार्ड लगा बैठे तो गए। वो डेली या दिक्कत भी कोई आ जाए। बड़े गए बाद मोटो तो हो यार तो गलत। अरे हाँ मोटा ताजा पानी ऊपर पड़ घोड़े। रे जगर कहनो पानी चरड़ कहीं। पानी पानी ऊपर पड़ता है पानी चेंजिंग से। हाँ सही है। वंश वंश आ गया वंश से जा। वंश भैया कहाँ सो नहीं है भैया। वंश भी देख रहे अपन। हाँ। वंश हो बना तुम अरे तेरी वंश। वंश आई कौन था। ओ वंश। कौन मैं तो खा लिया। वंश वंश कहाँ गया भाई। खाना अब खाई बता जरा भी। अरे वो तो साथ हलो तो खानो खा लिया मैं तो खा पी रेडी हूँ। बाहर रवि तो खा पी पहला ही रेडी है। रवि। अरे खा बाम कौन शर्मा। हाँ कब हम कहीं शर्मा हो तो काफी पहला ही रेडी हो जाए थे रवि तो आया। कहीं लिख गो। नेट चलो चाल को दे दे। नेट चलो चाल गया रवि। कहीं है रिजवन से।
जो करवाया पता सो जब दवाई वाई ले लिया तब सोऊंगा। खांसी जा रही है